अस्सलामुअलैकुम। खुश्क खांसी, गला छिल रहा है, एक नर्म इलाज जाने। लऊक सपिस्ता यूनानी तिब का मशहूर लऊक है जो गले की खराश, खुश्क खांसी और सीने की जलन में सुकून के लिए इस्तेमाल होता है। ये गाढ़ा कवाम होता है ताकि गले पर देर तक असर रहे। इस्तेमाल का आम तरीका: एक चम्मच मुंह में रखकर आहिस्ता आहिस्ता चूसें, फौरन ना निगलें। बाद में पानी पी सकते हैं, लेकिन पानी नीम गर्म हो, ज्यादा गर्म नहीं। रिवायत नर्म, असर पुरसुकून। याद रहे, हकीम या डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस्तेमाल ना करें, क्योंकि मशवरे में खैर होती है। अल्लाह हाफिज।